दिक्कत बहुत है। अब पब्लिक का अस्त व्यस्त हो रहा है पूरा पानी के चलते। गिर भी जा रहा है यहाँ हाँ, गिर भी तो किए तो वहाँ आ गए हम। पे। कैसे जा रहे हैं अभी? बहुत मुश्किल से जा रहे हैं। बारिश के पानी से क्या स्थिति है यहाँ पर? स्थिति काफ़ी दयनीय है। पानी होने के कारण जो है पानी जो है सड़क से नाला के ऊपर से होकर के जो है दुकान में सब घुस रहा है। दुकान की स्थिति भी दयनीय है। जितने भी दुकान है दुकान में पानी घुस गई है। ट्रैफिक का क्या स्थिति? ट्रैफिक का स्थिति काफ़ी बुरी है। ट्रैफिक तो पूरा का पूरा फेल है।